जय श्री राम। श्री रामचंद्र जी आज वनवास की तरफ जाने को आगे की कथा आप सुनिए। नव गयंदु रघुवीर मनु राजु अलान समान, छूट जानी बन गवन सुनी उर आनंद अधिकान। रामचंद्र जी नवीन हाथी के समान है और राज्य जंजीर के समान है। वन को जाना बंधन से छूट जाने के समान जानकर हृदय में अधिक आनंद छा गया। रघुकुल तिलक जोरी दो हाथा, मुदित मातु पद नायऊ माथा। दीन सशीस जाई उरलीने, भूषण बसन निछावरी कीने। रघुवंश भूषण श्री रामचंद्र जी ने दोनों हाथ जोड़कर प्रसन्नता से माता के चरणों में सिर नवाया। माता ने आशीर्वाद दिया और हृदय से लगातार लगाकर गहने और वस्त्र न्यौछावर किए। बार बार मुख चुंबती माता, नयन नेह पर जलु पुलकित गाता। गोद राखी पुनि हृदय लगाए, स्रवत प्रेम रस पयद सुहाए। माता बार बार मुँह चूमने लगी, आँखों में प्रेमाश्रु भराए, शरीर पुलकित हो गया। गोद में बैठकर फिर हृदय से लगाया, प्रेम के गोद में बैठाकर फिर हृदय से लगाया। प्रेम के मारे माता के स्तनों से दूध टपकने लगा। प्रेम प्रमोद न कछु कही जाई, रंक धनद पद बीजनु पाई। सादर सुंदर बदन निहारी, बोली मधुर बचन महतारी। उनका प्रेम और आनंद कुछ कहा नहीं जाता, मानो कंगाल के कुबेर की पदवी पाली हो। फिर आदर सहित मुख देखकर माता बोली, कहूँ तात जननी बलिहारी, कबहि लगन मुद मंगलकारी। सुकृत शील सुख शिव सहाई, जन्म लाभ कई अवधि अधाई। हे पुत्र, माता बलैया लेती है, वह आनंद मंगलकारी घड़ी कब है जो मेरे पुण्यशील और सुख की सुंदर सीमा है, संसार में जन्म पाने वाले के लाभ की पूरी अवधि है। जेहि चाहत नर नारी सब, अति आरत एहि भांति। जिमि चातक चातकी, त्रिषित वृष्टि शरद ऋतु स्वाति। जिस शुभ घड़ी को सब स्त्री पुरुष बड़ी दीनता से के साथ इस प्रकार चाहते हैं, जिस प्रकार प्यासे चकवा चकवी को शरद काल में स्वाति नक्षत्र की वर्षा की बूंदों की चाहना होती है। तात जाऊ बलि बेगी नहाऊ, जो मन भाव मधुर कछु खाऊ। पितु समीप तब जायहूँ भैया, बड़ भई बड़ी बार जाई बलि मैया। हे पुत्र, मैं तुम्हारी बलैया लेती हूँ, जल्दी स्नान कर लो और जो कुछ मन में आवे वह मिठाई खा लो। हे भैया, तब पिता के पास जाना, बड़ी देर हो गई, मैया तुम्हारी बलिहारी जाती है। मातु बचन सुनी अति अनुकूला, जनु स्नेह सुर तरु के फूला। सुख मकरंद भरे श्री मूला, निरखी राम मनु भंवर न भूला। माता के अत्यंत अनुकूल वचन सुनकर
मानो स्नेह रूपी कल्प वृक्ष के फूल थे जो सुख रूपी पुष्प रस से भरे थे तथा राजलक्ष्मी जिनकी जड़ थी। ऐसे पुष्प देखकर भी रामचंद्र जी का मन रूपी भौरा उन पर नहीं लुभाया। धर्म धुरीन धर्म गति जानी, कहे मातुसन अति मृदुबानी। पिता दीन मोहि कानन राजू, जह सब भांति मोर बड़ काजू। धर्म धुरंधर श्री रामचंद्र जी ने धर्म की गति जानकर माता के से मधुर वाणी से बोले, पिताजी ने मुझे वन का राज्य दिया है जहाँ सब प्रकार से मेरा बड़ा काम बनेगा। आयसु देहि मुदित मन माता, जेहि मद मूद मंगल कानन जाता। जनि स्नेह बस डर पसी भोरे, आनद अम्ब अनुग्रह तोरे। हे माता, प्रसन्न चित्त होकर आज्ञा दो, जिससे वन जाने में आनंद मंगल हो। स्नेहवश भूल कर भी मत डरना। हे माता, तुम्हारी कृपा से आनंद ही होगा। बरस 4-10 विपिन बसी, करु पितु वचन प्रमाण। आई पाए पुनि देखियो, मनुजनि करसि मलान। 14 वर्ष वन में बास कर पिताजी का वचन पालन करके लौट आऊँगा, तब फिर चरणों का दर्शन करूँगा। अपना मन उदास मत करना। बचन विनीत मधुर रघुबर के, सरसम लगे मातुर करके। सहमि सुखि सुनि शीतल बानी, जिमि जवास पर पावस पानी। रामचंद्र जी के नम्र और मीठे वचन माता के हृदय में बाण के समान लग कर कसकने लगे। उस शीतल वाणी से भी कौशल्या घबराकर ऐसी सूख गई जैसे जवासा वर्षा पड़ने से सूख जाती है। कहीं न जाए कछु हृदय विषादु, मनहु मृगी सुनि के हरिनादु। नयन सजल तन थर थर कापी, मजहि खाई मिन जनु मापी। हृदय का दुख कहा नहीं जाता, मानो हिरणी सिंह की गर्जना सुनकर व्याकुल हो गई हो। आँखों से आंसू बहने लगे, शरीर थर थर काँपने लगा, मानो माजा खाने से मछली तड़प रही हो। धरि धीरज सुत बदनु निहारी, गद गद वचन कहति महतारी। तात पितहि तुम प्राण प्यारे, देखी मुदित दिन नित चरित तुम्हारे। फिर धीरज धरकर पुत्र का मुख देखकर माता गदगद वाणी से कहने लगी, हे बेटा, तुम तो पिता के को प्राणों के समान प्यारे हो। वे सदैव तुम्हारे आचरणों को देखकर प्रसन्न होते हैं। राजू देन कहू शुभ दिन साधा, कहू जान बन के ही अपराधा। तात सुनावहु मोहि निदानु, को दिन कर कुल भय कसानु। तुमको राज्य देने के लिए अच्छा दिन निश्चय किया था, अब किस अपराध से वन को जाने को कहा है। हे पुत्र, मुझे इसका कारण सुनाओ। सूर्यवंश को जलाने के लिए कौन अग्नि बन गया। जय श्री राम। अब आगे की कथा आपको अगले एपिसोड में सुनाता हूँ। हो सके तो सब्सक्राइब कीजिए।
आपसे निवेदन है और बेल आइकन की बटन दबाइए और पूरा ये राम कथा सुनिए जो कलयुग में बहुत फल देने वाला है। सुनने और सुनाने दोनों को फल देता है। जय श्री राम।